गवार बुढ़िया, ए देख मेरा नया पंखा। मेरा पंखा तो बेकार है, ए ले। मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। अब लगता है मुझे ही अपनी बीवी के लिए एक पंखा बनाना पड़ेगा। हमारे बच्चों के पास हमें पंखा दिलाने के लिए पैसे नहीं है तो क्या हुआ, अभी इन बूढ़े हाथों में इतनी ताकत है कि अपनी बीवी के लिए एक पंखा बना सकता है। इन बच्चों की खुशी के लिए हमने अपने सारे पैसे लगा दिए, आज वही बच्चे हमें अपने साथ घर में नहीं रखना चाहते। खैर कोई बात नहीं दोस्तों, अगर आपको मुझ बुड्ढे की कारीगरी थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ये लो रमा, तुम्हारे लिए नया पंखा, तुम रो मत, मैं हूँ ना तुम्हारे साथ। अरे वाह, ये तो बहुत सुंदर है।